हेलो दोस्तों, मैं गुरु इलेक्ट्रॉनिक्स से। दोस्तों आज फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों आज हमारे पास LG का फ्लैट्रॉन टीवी आया हुआ है, 21 इंची है, जिसमें कस्टमर का कहना है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा है। दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही है, चित्र आ रहा है, वीडियो आ रही है और आवाज़ नहीं आ रही है। दोस्तों चलिए इसे चला के देखते हैं। चलिए इसका प्लग लगा देते हैं। दोस्तों ये देखिए, इसका प्लग लगा देते हैं। टीवी को चालू कर देते हैं। दोस्तों देखिए दोस्तों, टीवी पे AV लिखा हुआ आ गया है। चलिए इसमें वीडियो लगा के देते हैं, ऑडियो वीडियो की तार लगा देते हैं। दोस्तों ये देखिए वीडियो दोस्तों आ गई है। चलिए दोस्तों ऑडियो की भी तार लगा देते हैं। ऑडियो की तार लगा दिए दोस्तों, अब इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। दोस्तों चलिए एक बार सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम बढ़ा के देख लेते हैं। दोस्तों ये देखिए, सेटअप बॉक्स का भी दोस्तों वॉल्यूम फुल कर दिया है मैंने। चलिए एक बार टीवी की आवाज़ देख लेते हैं, टीवी की आवाज़ कितनी है। देखिए दोस्तों, टीवी का भी वॉल्यूम दोस्तों पूरा 100 कर दिया दोस्तों। ये देखिए, फिर भी दोस्तों साउंड नहीं आ रहा। चलिए दोस्तों इसे खोल के देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल लिया है। यहाँ दोस्तों इसके स्पीकर लगे हुए हैं, एक यहाँ लगा हुआ है। स्पीकर की तार वगैरह तो ठीक लगी हुई है दोस्तों। ये देखिए, चलिए एक बार ना इसके स्पीकर को मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं। दोस्तों देखिए दोस्तों, हम अपने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे करेंगे स्पीकर चेक करने के लिए। दोस्तों अब स्पीकर की ये दोनों पिन हैं दोस्तों, इस पर वायर लगा देंगे। देखिए दोस्तों, ब्रिजर बज रहा है और 6 ohms का स्पीकर ठीक है दोस्तों ये हमारा। चलिए दूसरा स्पीकर भी चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा दूसरा स्पीकर है। चलिए इसे भी चेक कर लेते हैं। दोस्तों स्पीकर ये भी ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस टीवी में हमारे स्पीकर तो ठीक है, फिर भी साउंड नहीं आ रहा दोस्तों। चलिए अब प्लेट में चेक करते हैं। हमारा ऊपर की चीज़ें चेक कर लिए दोस्तों, जिस वजह से साउंड नहीं आ सकता। बाकी हम अब अंदर प्लेट में देखते हैं, सप्लाई वगैरह चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने तार लगा दिया, इसका प्लेट पलट दी है। चलिए अब इसकी कुछ सप्लाइयाँ वगैरह हैं साउंड की, वो चेक कर लेते हैं दोस्तों। एक तार पहले अर्थिंग में लगा देते हैं दोस्तों ये। और आइए देखिए, यहाँ दोस्तों 14 वोल्ट आ रहे हैं दोस्तों। ये यहाँ से घूमते हुए, यहाँ से दोस्तों ये प्रिंट घूमता हुआ ये IC पे जाता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, यहाँ भी IC पे तो 14 वोल्ट जा रहे हैं दोस्तों, मगर फिर भी साउंड नहीं आ रहा दोस्तों इसके अंदर। तो दोस्तों सप्लाई तो ठीक है हमारी है इसकी। ये देखिए
तो दोस्तों सप्लाई तो ठीक है, एक यहाँ पर ट्रांजिस्टर लगा होगा म्यूट वाला। चलिए उसे निकाल के एक बार चेक कर लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये म्यूट का ट्रांजिस्टर है एक S7142। इसको तो ये दोस्तों म्यूट का ट्रांजिस्टर है। इसको निकाल के अब इसको टीवी को हम चला के देखेंगे एक बार। अगर इसके निकालने से भी अगर साउंड नहीं आता है तो फिर आईसी वगैरह चेक करेंगे दोस्तों, क्योंकि सप्लाई तो जा रही है आईसी पे। अब ये म्यूट का ट्रांजिस्टर है दोस्तों, ये निकाला है। चलिए एक बार इसको टीवी को चला के देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, टीवी का प्लग लगा दिया दोस्तों ने और टीवी हमारा चालू हो गया है। और मैं ऑफिस में ना रहूँ तो आप रहना ऑन द वे। चलिए। थैंक यू। हर दिन हर चीज सबसे कम दाम पर चाहिए तो स्मार्ट बाजार चलिए। देहात की किसी को पड़ी नहीं। इनकी देखिए दोस्तों, ख्याल अगर हम नहीं रखेंगे तो और हमारा टीवी चालू हो गया दोस्तों और साउंड भी फर्स्ट क्लास दोस्तों आ गया है। फॉर्च्यून सोयाबीन ऑयल। देखिए दोस्तों, साउंड फर्स्ट क्लास आ रहा। दोस्तों म्यूट का ट्रांजिस्टर ख़राब था, उसे निकाल दिया हमने नई और इसका संसद में साउंड आज ओके हो महिला गया अक्षर दोस्तों। बिल लाकर नया इतिहास तो लिखा। वीडियो कल से इस दोस्तों पर वीडियो को चर्चा ना शुरू पूरा देखा करें। लेकिन कल सदन में और चर्चा दोस्तों से जो पहले मेरे चैनल पर नए बढ़ाने के लिए हैं वो मेरे एक चैनल को alliance सब्सक्राइब कर की लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों, वहीं इस ताकि मेरी अगली आने वाली विपक्षी दल के वीडियो नेता नीतीश आपके कुमार पास ने इस बिल पर सबसे पहले पहुंचे दोस्तों। वो भी रियल लोगों के साथ। पूरे 7 करोड़ लोग खेल रहे हैं वहाँ पे। क्या यार कपिल, सिर्फ रियल प्लेयर्स के साथ खेलो। इंडिया का अपना गेम दोस्तों, लो। आज ही ruby.com से ऐप डाउनलोड करो। अगर वीडियो अच्छे लगे तो दोस्तों लाइक कर देना, शेयर कर देना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।